हमारी वर्क कर रही है, ठीक है दोस्तों। पर हमारी दोस्तों ये वाली आईसी वो बहुत ज़्यादा हीट कर रही है। जो आप ये वाली आप जो आईसी देख रहे हो वो दोस्तों बहुत ज़्यादा हीट कर रही है। हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में आपका स्वागत है दोस्तों। आज एक हमारे पास आया एम्पलीफायर बोर्ड देखो दोस्तों, ये हमारे पास 4440 का एम्पलीफायर बोर्ड है दोस्तों। इसमें दोस्तों दिक्कत क्या आ रही है, प्रॉब्लम क्या आ रही है, वो आप समझ लें ध्यान से दोस्तों। इसमें दिक्कत आती है कि इसमें एक आईसी हमारी वर्क कर रही है, एक आईसी हमारी वर्क नहीं कर रही है। इसके कहने का मतलब ये, एक आईसी में हमारी आवाज़ प्रॉपर आ रही है, एक आईसी में हमारी आवाज़ नहीं आ रही, पर हमारी गर्म बहुत पड़ रही है दोस्तों। मतलब वो आईसी हमारी गर्म बहुत पड़ रही है। अब उस सिचुएशन में हम ऐसा क्या करें जिससे हमारी वो आईसी सही हो जाए। दोस्तों चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते बिना किसी टाइम वेस्ट के, ठीक है दोस्तों। पहले तो मैं आपको बताऊं दोस्तों, आईसी हीट होने के दोस्तों एक तो रास्ते बताए थे जिसके चक्कर में आपकी आईसी हीट ज्यादा होती है। तो दोस्तों उसके लिए आपको वीडियो को समझना बहुत जरूरी है और पूरा लास्ट तक देखना, जिससे कि आपको एकदम हर एक बात क्लियर ही समझ में आ जाए, ठीक है दोस्तों। अगर आपके पास 4440 का एम्पलीफायर बोर्ड है, उसमें एक आपकी आईसी गर्म हो रही है और एक आईसी आपकी प्रॉपरली सही बज रही है, पर वो एक गर्म होने के चक्कर में दूसरी भी और खराब कर दे रही है। दोस्तों उस चीज से आप कैसे बच सकते हैं, ठीक है दोस्तों। आप जैसे दोस्तों आपकी आईसी खराब क्यों होती है वो मैं आपको बताऊँ, आपकी आईसी गर्म क्यों होती है। जैसे दोस्तों जो हमारे स्पीकर के वायर होते हैं, जैसे मान लीजिए हमारी ये स्पीकर के वायर है, ठीक है दोस्तों। हमने इन स्पीकर के वायर को हमने अटैच करा है, ठीक है दोस्तों। इनमें हमने दो वायर अटैच कर लिए, ये आपस में ऐसे इस तरह लड़ जाए, और अगर इस तरह से लड़ जाए तो दोस्तों वहां पर हमारी आईसी क्या होती है, शॉर्ट हो जाती है। तो उस कारण हमारी आईसी बहुत ज्यादा हीट होती है। और दोस्तों दूसरा रास्ता होता है, आपको दोस्तों ये वाला जो कंडेंसर होता है, ये वाला कंडेंसर ज्यादा फूल जाए तब भी हमारी आईसी हीट होती है। और दोस्तों इसका दोस्तों तीसरा रास्ता क्या होता है, तीसरा रास्ता ये होता है, अगर आप इसमें ज्यादा वोल्ट दे दोगे लिमिट से ज्यादा, तब भी आपकी आईसी हीट होगी। और दोस्तों चौथा रास्ता ये, आप अगर धूप में रख के से बजाओगे तब भी आपकी आईसी हीट होगी। दोस्तों चलिए दोस्तों, मैं इसकी प्रॉब्लम आपको फेस करके दिखाता हूँ, इसमें दिक्कत आती क्या है और उसमें आपको क्या करना है। जैसे हमने यहाँ पर अपने ये हमारा बैटरी के ये वाले दोस्तों हमारे 12 वोल्ट वायर है, ये वाले हमने यहाँ पर अपने फिट कर लेंगे। वीडियो दोस्तों काफी छोटा बनाऊंगा, दोस्तों आपको क्लियरली समझ में आएगा। दोस्तों वीडियो को लाइक कमेंट एंड शेयर एंड सब्सक्राइब भी करना, और जिस भी टॉपिक को आपको वीडियो चाहिए उसके बारे में हमें आप बता देना। ये दोस्तों आप लोग देख सकते हो दोस्तों, हमारा यहाँ पर करंट आ गया, ठीक है दोस्तों। हम इसमें स्पीकर के वायर अपने अटैच करते हैं। जैसे हमने यहाँ पर दोस्तों ये वाली हमारी स्पीकर है, ये आप अगर यहाँ से करो 1 2 3 4 5, ठीक है दोस्तों। 5 नंबर पे ये हमारे स्पीकर के वायर है दोस्तों। इस आईसी में जैसे कि हमारी हमिंग आ रही है अभी, ठीक है दोस्तों। जैसे कि दोस्तों हमारे यहाँ पर करंट आ गया है, पर हमारी यहाँ पर आवाज भी देख सकते हो आप लोग दोस्तों, क्लियर ही सुनाई दे रही है। जैसा कि दोस्तों हमारे यहाँ पर एकदम क्लियर ही आवाज सुनाई दे रही है, आप लोग देख सकते हो दोस्तों। ये हमारी एफएम अभी चल रही है, ठीक है दोस्तों। बेस भी हमारी वर्क कर रही है, ठीक है दोस्तों। पर हमारी दोस्तों ये वाली आईसी वो बहुत ज़्यादा हीट कर रही है। जो आप ये वाली आप जो आईसी देख रहे हो वो दोस्तों बहुत ज़्यादा हीट कर रही है। पर हमारा चल एम्पलीफायर बिल्कुल प्रॉपर रहा है, पर हम इसमें स्पीकर लगाते हैं तो ये हमारी वर्क नहीं कर रही, ये वाली आईसी हमारी वर्क नहीं कर रही। अगर दोस्तों इस तरह आपकी सिचुएशन आ जाए, जैसे इस तरह की आपको प्रॉब्लम देखने को मिले, एक आईसी आपकी ठीक चली, एक आईसी बहुत ज़्यादा गर्म हुई, तो दोस्तों आप कृपया कर मतलब आप लोग वायर को, जैसे 12 वोल्ट को वायर को ज़्यादा देर ना लगाए, ठीक है दोस्तों। तो या तो अगर आपके पास आईसी रखी हुई हो तो आप उसमें आईसी चेंज कर लो। जब भी आप अगर आपकी एक आईसी ज़्यादा गर्म हो रही तो दोस्तों आप समझ जाना आपकी आईसी 100% ख़राब होगी, तो दोस्तों एक आईसी आपको चेंज करना ही पड़ेगी। तो उस सिचुएशन में आप दोस्तों ये दूसरी आईसी खरीद के ले आना। अगर आपके पास आईसी ना हो तो एक मैं बहुत ही सिंपल रास्ता हूँ जिससे आप अपनी एक आईसी को बंद कर सकते हो। अगर दोस्तों ये वाली आईसी अगर आपकी बहुत ज़्यादा हीट हो रही है, इसके चक्कर में आपकी ये भी आईसी हीट हो रही है, दोस्तों आपको ये वाली आईसी रिमूव करना पड़ेगा या तो उसका कनेक्शन हटाना पड़ेगा। कनेक्शन कैसे हटा दें वो दोस्तों मैं यहाँ पर बता दूँ। आप दोस्तों यहाँ से अगर आप देखो दोस्तों, ये 12 वोल्ट का, ये 12 वोल्ट वाली लैग है, ठीक है दोस्तों। यहाँ से हमारा एक जंपर गया है दोस्तों हमारा इधर के लिए, यहाँ से ये दोस्तों गया है इस वाली आईसी के लिए। आप ध्यान से देखना तो यहाँ से हमारा ये दोस्तों इस वाली आईसी के लिए जंपर गया है, ठीक है दोस्तों। आप यहाँ पर देखो ये वाला जंपर, ये वाला हमारा यहाँ से हमें इसके लिए गया है। और दोस्तों ये वाला जो आप देख रहे हो दोस्तों, जो दोस्तों ये वाला जंपर है, ये वाला हमारा इसका हो गया, और ये वाला दोस्तों तुम्हारी दूसरी आईसी का दोस्तों, ये तो ग्राउंड वाला है। जो दोस्तों यहाँ पर आप जंपर देख रहे हो दोस्तों, ये वाला जंपर, दोस्तों आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ से आपको जंपर लेना है। जैसे हमने यहाँ पर इस तरह से टाँगे को इस तरह से रिमूव कर देना है। जैसे हमने ये वाला हमने यहाँ पर रिमूव कर दी दोस्तों, इस तरह से आपको रिमूव कर दें। जब आप इस तरह से रिमूव कर दोगे दोस्तों, आपकी जो प्रॉब्लम है, जो जैसे कि हमारी ये वाली आईसी बंद है, ठीक है दोस्तों, ये वाली आईसी हमारी ज़्यादा हीट हो रही है, तो इस आईसी को हमने करंट दे दिया बंद। जब करंट बंद कर देते हैं इस आईसी का, तो दोस्तों ये वाली आईसी हमारी हीट करना बंद, क्योंकि काम करना ही बंद करती दोस्तों। हमारी एक आईसी बिल्कुल प्रॉपर्ली ठीक चलती है, तो ठीक है दोस्तों। आई होप दोस्तों आप लोगों को वीडियो में कुछ थोड़ा बहुत समझ में आया। वीडियो को लाइक कमेंट एंड शेयर सब्सक्राइब होगा ना। तो अगर आपकी आईसी गर्म होती है दोस्तों, आप उसका एक ही सिचुएशन है, ये वाला जंपर आपको अलग कर देना है। अगर आपके पास आईसी हो
मौजूदा तो आप आईसी उसमें चेंज कर दें, वरना आप 100% से अलग तो करना ही पड़ेगा, वरना आपकी दूसरी आईसी भी ख़राब हो जाएगी। ठीक है दोस्तों।